नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल आयुर्प्राण में। दोस्तों, आपको या आपके परिवार में किसी भी सदस्य को अगर खर्राटे आते हैं तो इसको भूल के भी हल्के में ना लें। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि जो खर्राटे आते हैं वो एक सामान्य बात नहीं होती, बल्कि खर्राटे आना एक बीमारी है। हाँ जी दोस्तों, आपने सही सुना, खर्राटे आना एक अपने आप में बीमारी है। दोस्तों, एक्चुअल में क्या होता है कि अगर हमें खर्राटे आते हैं तो हमें जितनी ऑक्सीजन चाहिए उससे कम मात्रा में ऑक्सीजन हमें हमारे शरीर को मिलती है इन खर्राटों के कारण। उसके कारण क्या होता है कि धीरे धीरे हमें दूसरी बीमारियां होना शुरू हो जाती है, जैसे दिमाग की बीमारियां, नींद का न आना, चिड़चिड़ापन, या फिर ब्रेन स्ट्रोक, या हार्ट की बीमारी, या बहुत सारी और सी भी दिक्कतें धीरे धीरे शुरू हो जाती है। तो दोस्तों, इसलिए मैं कह रहा हूं कि खर्राटे अगर आते हैं तो उनको समय रहते कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। और दोस्तों, मजे की बात यह है कि इन खर्राटों की समस्या को हम घर में बड़ी आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। हाँ जी दोस्तों, हमारे घर में कुछ चीजें ऐसी होती है, उनका हम सही तरीके से यूज करके इन खर्राटों को हम आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए 5 या 6 प्रकार के छोटे छोटे तरीके लाया हूं, जिसको मैं एक एक करके बताऊंगा, जिसका आप यूज करके, या तो किसी एक का यूज करके या फिर इन सब तरीकों को आप बारी बारी यूज करेंगे तो भी बहुत ज्यादा इफेक्ट होगा। आप इन सब का यूज करके आसानी से अपने खर्राटों को कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तरीके की बात करते हैं। यह तरीका बहुत ही सटीक है और आप इसका यूज करके बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी अपने खर्राटों को कंट्रोल कर सकते हो। दोस्तों, एक पेड़ होता है, उसका नाम यूकेलिप्टस होता है। यह भारत में सभी जगह पाया जाता है। कॉमन लैंग्वेज में उसको सफेदा बोलते हैं। हाँ जी दोस्तों, सफेदा आप सभी ने शायद सुना होगा। उसको नीलगिरी या संस्कृत में उसको तेजपर्णी भी कहते हैं। तो दोस्तों, क्या करना है, जो ये सफेदा होता है इसकी आप 5 से 10 पत्तियां तोड़ के ले आइए और उसको अच्छी तरह से साफ करके उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए। और टुकड़े करने के बाद में आपको क्या काम करना है कि लगभग 3 या 4 गिलास पानी ले लीजिए और उसके अंदर उसको डाल दीजिए। अगर उसकी थोड़ी सी कूट के पत्तियों को अगर डालते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा, वरना आप टुकड़े करके भी डाल सकते हैं। और उसको पानी को गर्म कीजिए। थोड़ी देर बाद पानी को उबालने के बाद में, यानी 1 या 2 मिनट ही उबालना है। उसके बाद में क्या करना है, अपने सर पे तौलिया रख के उस सफेदे की पत्तियों के जो पानी है उसकी आपको स्टीम लेनी है। अच्छा, स्टीम लेने का तरीका क्या है, आपको खुले में स्टीम नहीं लेनी है, आपको सीधी हवा नहीं लगनी चाहिए। ज्यादा अच्छा रहेगा जहां जिस बिस्तर पे आप सोते हो उस बिस्तर पे बैठ के आप इस तरीके से अपने सामने वो जो पानी है सफेदे की पत्तियों का वो रख के सर पे तौलिया रख के आपको स्टीम लेनी है। और स्टीम लेने के बाद में क्या काम करना है, कुछ आपको खाना पीना नहीं है, तुरंत आपको वही बिस्तर पे सो जाना है। कहने का मतलब है, जब आप सोने जा रहे हो तो ये तरीका अप्लाई कीजिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। और आज ही दोस्तों, इस चीज का ध्यान रखें, आप हवा में नहीं घूमे और कुछ खाए पिए नहीं। अगर आप इस पहले तरीके को लगातार यूज करते हो तो निश्चित रूप से दोस्तों आपके जो खर्राटे हैं वो कंट्रोल हो जाएंगे। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं दूसरे तरीके की। जो दूसरा तरीका है वो भी बहुत ही अच्छा और साथ साथ में हमारे शरीर की दूसरी तकलीफों के लिए भी बहुत अच्छा है। जो दूसरा तरीका है उसमें आपको क्या काम करना है, आपको दूध लेना है। दूध अगर गाय का हो तो ज्यादा अच्छा रहेगा, वरना आप भैंस का भी यूज कर सकते हैं। दूध को गर्म करके उसमें 1/4 चम्मच है वो हल्दी मिक्स कर दीजिए। ध्यान रखें दोस्तों, हल्दी शुद्ध होनी चाहिए, और अगर ताजा पीसी हुई हल्दी होगी तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो आप दूध में हल्दी मिक्स करके, जिसको गोल्डन मिल्क कहते हैं, उसको छोड़ दीजिए। जब आप हल्दी मिक्स करो उसमें दूध थोड़ा गर्म होना चाहिए, गुनगुने से थोड़ा सा ज्यादा गर्म। खाना खाने के लगभग 40 मिनट बाद या 1 घंटे बाद, या आप सोने लगो तब, यानी कि ये जो दूध पीना है वो खाना खाने के 40 मिनट के बाद ही पीना है, उससे पहले नहीं पीना है। और जिस समय आप दूध पियो हल्का सा
यानी गुनगुना सा होना चाहिए। तो जब आप सोने लगो तो इस दूध को आपको पीना है, और दूध आपको एकदम नहीं पीना है, बहुत ही धीरे सिप सिप करके पीना है, ताकि गले से वह लगता हुआ धीरे धीरे ये जाए। अगर आप इस नुस्खे को यूज करते हो तो खर्राटों पे तो कंट्रोल होगा ही, इसके साथ साथ में आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन होता है या फिर आपके स्किन एलर्जी है कोई किसी भी प्रकार की, तो ये बहुत ही उपयोगी नुस्खा है। इसको गोल्डन मिल्क कहते हैं। तो आप इसको यूज करके देखिए, ये बहुत अच्छा तरीका है। और आप जो मैंने पहले के 2 तरीके बताए हैं और आगे बताने जा रहा हूं, उनको आप अल्टरनेट डे पे यूज करते हो तो भी बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। दोस्तों अब बात करते हैं तीसरे तरीके की। यह तरीका भी बहुत ही सटीक और बहुत ही उपयोगी है और आपके खर्राटों को आसानी से कंट्रोल कर सकता है। इसमें आपको क्या काम करना है, गाय का शुद्ध देसी घी लेना है। हाँ जी दोस्तों, घी गाय का ही होना जरूरी है। इसमें क्या काम करना है, गाय के जो घी है उसको हल्का सा गर्म करना है, उतना गर्म करना है कि आपकी स्किन पे लगे, तो आपकी स्किन पे जलन नहीं हो, आपको कोई नुकसान नहीं हो। उसके बाद में आप बिस्तर पे लेट जाइए, और लेटने के बाद जो गर्दन है जितनी पीछे की तरफ हो उसके, यानी आपका नाक ऊपर की तरफ हो, 2 बूंद इस तरफ 2 बूंद इस तरफ गाय के शुद्ध देसी घी को आप डालिए। नियमित रूप से सोते समय अगर आप इसको डालोगे तो दोस्तों धीरे धीरे आपके खर्राटों पे तो कंट्रोल हो ही जाएगा। साथ साथ अगर आपको टेंशन रहती है या आपको सर में दर्द रहता है या सर में कोई और तकलीफ रहती है, तो भी ये जो गाय का घी है वो अमृत के समान होता है और उसमें बहुत ही उपयोगी होता है। तो आप इस तरीके को यूज कीजिए, यह तरीका बहुत ही कारगर है। अब बात करते हैं चौथे तरीके की। इसमें क्या करना है, जो पुदीना होता है, पुदीने की पत्तियां ले लीजिए और पुदीने की पत्तियों को धीरे धीरे कूट के, मिक्सी में नहीं पीसना है, कूट के उसकी चटनी बना के और उसको धीरे धीरे बहुत ही धीमे आंच पे उसको उबालना है। और उसका जो काढ़ा बन जाए, यानी पानी जल के लगभग आधा रह जाए, उसको छान लीजिए और छान के नियमित रूप से उसके गरारे कीजिए। अगर उसके गरारे करोगे आप, गरारे काफी देर तक आपको करने हैं, अगर गरारे करोगे तो भी आपके खर्राटों पे बहुत हद तक कंट्रोल हो जाएगा। या फिर मार्केट में अगर पुदीने का शुद्ध तेल अगर आपको मिलता है तो वो पानी में डाल के आपको गरारे करने चाहिए। एक चीज का ध्यान रखिए, ये पानी है वो गटकना नहीं है, ये जरूर सावधानी रखें। गरारे करने के बाद पानी को बाहर फेंकना है, तो इससे आपके जो खर्राटे हैं वो बहुत जल्दी कंट्रोल में आएंगे। अगले तरीके की बात करते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों को खर्राटे आते हैं उनको कभी भी बहुत बड़ा तकिया लगा के नहीं सोना चाहिए, या फिर बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि वो पेट के बल सोते हैं। तो सामान्य लोगों को भी पेट के बल नहीं सोना चाहिए, पर अगर किसी को खर्राटे आते हैं तो उनको तो भूल के भी नहीं सोना चाहिए। और दोस्तों साथ साथ अगर आप हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज पे जाके हमारे फेसबुक पेज को लाइक करके वहां पे हमें मैसेज भेज सकते हैं। अगले नुस्खे में आपको 1 गिलास गुनगुना या गुनगुने से थोड़ा सा गर्म आपको पानी लेना है और उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करना है। दोस्तों एक चीज का ध्यान रखें, शहद को ज्यादा गर्म पानी में कभी भी मिक्स नहीं करें। शहद को गर्म करने पे जो शहद की तासीर है वो खराब हो जाती है और आपको फायदे की जगह नुकसान कर सकता है। अच्छा, इस शहद के पानी को आपको धीरे धीरे, बहुत ही धीरे धीरे ऐसे गले से लगता हुआ जाना चाहिए। 1 गिलास पानी को कम से कम आपको 10 मिनट में पीना है, बहुत ही धीरे धीरे पीना है। और एक चीज का और ध्यान रखिए, खाना खाने के तुरंत बाद नहीं पीना है, लगभग 40 मिनट या 50 मिनट के बाद ही पिए, या उससे भी ज्यादा टाइम के बाद पी सकते हैं। मेरा कहने का मतलब जब आप सोने जाओ तो कम से कम खाना खाए हुए आपको 40-50 मिनट होने चाहिए। तो धीरे धीरे आप पी के आप सो जाइए, तो इसमें भी धीरे धीरे आपके जो खर्राटों पे जरूर कंट्रोल होगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक चीज और कर सकते हैं, अगर आपको मार्केट में जैतून का शुद्ध तेल मिलता है तो शहद के साथ मिला के उसको चाटने से, धीरे धीरे गले में उतारने से
आपको उसमें भी आपके खर्राटों में बहुत ज्यादा कंट्रोल होता है। और दोस्तों इसके साथ साथ एक बात और कहना चाहूंगा, खर्राटे अगर किसी को आते हैं तो ये जो मैंने तरीके बताए हैं वो भले ही यूज करें, पर अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, इस चीज का खास ध्यान रखें। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का निशान है उसको जरूर दबाएं। दोस्तों नमस्कार।